संध्याकालीन प्रणाम आप सभी मित्रों को। मित्रों देखिए मेरी छत बगिया में लगे हुए ये गुलेदावदी की रंगत, देखिए कितने खूबसूरत इसके ये पुष्प लग रहे हैं। फ्रेंड्स ये एक परमानेंट प्लांट है लेकिन सर्दियों में बेहतरीन ये फ्लावरिंग करता है। बहुत अत्यधिक देखरेख भी ये नहीं मांगता है। बहुत सारे रंगों में फ्रेंड्स ये आता है, जिसमें पीला, गुलाबी, श्वेत, लाल, ये सभी रंग के अलावा बहुत सारे रंग पाए जाते हैं। कटिंग के माध्यम से मैंने ये सभी तैयार किए हैं, तो कटिंग के माध्यम से इसे आप लगा सकते हैं। ये देखिए इसका पीला रंग कितना खूबसूरत लग रहा है। ये देखिए इसका श्वेत रंग, ये कितना खूबसूरत ये लग रहा है। एक ये है नारंगी रंग, ये देखिए कितना खूबसूरत ये लग रहा है। ये देखिए इसके विभिन्न रंग यहाँ पर हैं। ये देखिए, ये देखिए। और एक ये है मेरा प्रिय रंग,